अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है शहजाद मदनी। आप देख रहे हैं AA CNC कार्विंग हाउस। जी हाँ, इस चैनल पर हम आपको मुख्तलिफ़ डिज़ाइंस की वीडियोस अपलोड करते हैं। जो भी कस्टमर हमसे अपनी मर्ज़ी का डिज़ाइन कस्टमाइज़ करवाता है, उसकी वीडियोस बनाकर, उसकी शॉर्ट्स बनाकर हम यूट्यूब पर अपलोड करते हैं। और अगर आप CNC का काम करते हैं, आपको डिज़ाइनिंग के हवाले से बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आ रही हैं, तो आप हमसे अपनी मर्ज़ी का डिज़ाइन कस्टमाइज़ करवा सकते हैं। हाँ, वो 2D हो, 2.5D हो, 3D हो, 4 एक्सिस हो, इवन 360 भी हो, तो हम आपको आपकी मर्ज़ी का डिज़ाइन कस्टमाइज़ करके देंगे। आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें, हमारी टीम आपसे जल्द रब्ता करेगी। वस्सलाम।
है।